अक्सर निकल पड़ता हूँ मैं समाज की परछाई से परे, अनजानी राहों पर खुद को खोजने निकल पड़ता हूँ मैं। निकल पड़ता हूँ मैं रोमांच की तलाश में, दोस्ती के एहसास में, कभी मंजिल की चाह में तो कभी सफर के उत्साह में, अक्सर निकल पड़ता हूँ मैं। Alright, so what is up squad? How you guys doing? Hope you're doing great. It's your boy Thin Beast here. उसके बाद क्या बोलते? तो हम एक सफर से बस लौटे ही थे। वैसे we can't call it a सफर, दो मिनट का रास्ता है वो। और तभी हमारे दिमाग में एक ख्याल आता है कि क्यों ना एक और सफर पर जाया जाए, और इस बार असली सफर पर। ठीक है, सब्सक्राइब करो और आओ सफर शुरू करते हैं। It all started with me being super saddened on the fact that I wasn't able to complete my last vlog. This one, if you haven't seen it yet. But then flashed up a text from none other than Opexi asking me if I wanted to go out somewhere. But this time, a little distant. और भाई ये message पढ़ने के बाद sadness को जो side में पटका है ना मैंने, can't even describe how excited I was. So the place we picked up was Gidyakho. Gidyakho is a beautiful waterfall that is located near Indore, and इस place को हत्यारी खो भी कहा जाता है, all because this has been a very popular suicide spot. But keeping this thing aside, this is very stunning. And as I am someone who lives in Devas, it is like a short 50 km or around 2 hours journey if we take the Rajota wala route. And in case any of you wants to visit this place, then you can always Google this place up, because surprisingly, Google shows you the right route in this. Enough for the gyan now, chalo, journey pe concentrate karte hain. To dekho, ye plan hai na, ekdam blink of an eye mein bana tha, to humne baaki logo ko bhi na, bilkul jaane se pehle hi poocha tha. Aur jaise ki hum log jaante hi hain, unplanned trips are the best ones. So, end moment पे पूछने के बाद भी, we were joined by two of our friends. One being Virendra the model, and the other one CJ from 7th class. वैसे रुपेश नाम है उसका, but you have to agree with me on this, they do look similar. So, we took on our bikes and the journey began. Fueled up a little and took the Rajota wala route as I was telling you earlier. अब ये ना एक simple सा single lane road था, so we had to keep the speed less. पर ये धीरे चलने का एक फायदा भी था, और वो था रोड के आसपास के व्यूज। There were fields, mountains, windmills, trees, etc. जिनसे उस रूट में चार चांद लगते। तो अब ना मैं हमारा दिमाग दिखाता हूँ। हम अच्छे वाले गूगल मैप्स को फॉलो करके गिद्याखो पहुंच रहे थे, और तभी हमारे वीरेंद्र भैया को उड़ता उड़ता ख्याल आता है कि यहाँ पर पास में ही बैरवकुंड नाम की एक जगह है, विच इज ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल, और उसको वहां तक जाने का रास्ता पता है। अब सच्ची बोल रहा हूँ, मैं दिल से चाहता हूँ कि उसको वो ख्याल नहीं आया हो। तो वी वेंट अ लिटिल ऑफ ट्रैक फ्रॉम व्हाट गूगल वाज टेलिंग अस टू फाइंड दिस प्लेस भैरवकुंड, एंड व्हाट्स अ ट्रिप विदाउट अ मिसहैप। सो अभी देखो, हम लोग जा रहे थे, मैं मस्त गाड़ी चला रहा हूँ, एंड एज यू कैन सी देयर वाज नो प्रॉपर रोड। अब देखो ये गाय बैल खड़े दिख रहे हैं ना, चलो देखते हैं कि ये बात क्या कर रहे हैं। ए वे वे, आज रात को जंगल में मंगल क्या बोलती है? फकास ये ऐस। नहीं, कुछ नहीं हुआ। Man, the hell of an experience that was. If it were not for the mercy of that cow, तो हम गिद्याखो जाने की जगह ना रास्ते में पड़े पड़े खो जाते। And I'm telling you guys, off roads पे 10 साल पुरानी बाइक चलाना is definitely not a good idea. हाँ, तो as I was telling you, वीरेंद्र के A-class navigation के बाद हमारा कहीं ना पहुंचना was decided. तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ। हमने ट्राई किया भैरवकुंड तक पहुंचने का, but we failed miserably. तो थोड़ा भटकने के बाद, we lost all our hopes and decided to take Google's help again to reach Gidyakho. But at the very moment when we thought कि अब तो हम बिल्कुल भैरवकुंड नहीं पहुंच पाएंगे, flashed a ray of light. हमें एक अंकल मिले जो वहीं रहते थे, and he was so generous that he also showed us the place and took care of our vehicles for us. So, उनके रूट पर चलते चलते हम finally पहुंचे भैरवकुंड।
was autumn season, the channels were all dried up. But then too, the view was amazing. We even saw a chameleon there. So after exploring that place for some time, we finally left for the place we came here for. Gidya Khow. This time, bina Virendra ke superb navigation ke, we were finally able to reach our destination. This place was beautifully stunning and surrounded by nothing but peaceful nature. पर कहते हैं ना, मंजिल से ज्यादा सफर मजेदार होता है। तो सफर के इसी मजे और थकान के बीच इतने पीसफुल एनवायरनमेंट में आकर वी वांटेड टू रिलैक्स बाय गेटिंग सम स्लीप। पर तभी ओपेक्सी और रुपेश चल पड़ते हैं टू कैच सम क्रैब्स। आई डोंट नो व्हाई दो। तो वो दोनों मिलकर भी बस कुछ छोटे छोटे से क्रैब्स पकड़ पाए थे और तभी एंट्री होती है लोकल बच्चों की। वो आए तो थे सिर्फ अपनी बकरियों को चराने, लेकिन हमारे साथ इतने एंग्रोस हो गए कि खुद भी क्रैब्स पकड़ पकड़ के लाने लगे, और वो भी इन दोनों से डबल साइज के। तो हमारा क्या था, हमने उनके साथ थोड़ी देर और मस्ती की और एक मिनट से कम में आग जलाना भी सीखा। ठीक है, सीखा नहीं, देखा। फिर एट द एंड हमने एक बॉनफायर जलाई और थोड़ा रेस्ट किया, और उसके बाद क्या था, चल दिए वापस घर अपनी मम्मी से लेट होने की डांट खाने। But this adventure was one that we would remember for our whole life. पर जाने से पहले थोड़ा ज्ञान भी लेते जाओ। अक्सर हम लाइफ की रेस में दोस्ती के मजे भूल बैठते हैं, अपनी एक छोटी सी दुनिया में ही सिमट पड़ते हैं। पर कहते हैं ना, ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, तो जिंदगी से दो पल चुरा कर दोस्तों के साथ घूम के आओ ना यार। तो इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। मैं हूँ प्रत्युष श्रीवास्तव, मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो में एक नए सफर के साथ। तब तक के लिए सायोनारा। मेरा नाम ओपेक्सी है, 36 साल का हूँ। मैं गुटखा खाता था, गुटखे ने मेरी जान।